हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो बेबीज़ को जो कोल्ड एंड कफ हो जाता है उसके लिए मैं आज आपके साथ एक होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले हम एक पैन में सरसों का तेल डालेंगे। तेल जब हल्का सा गर्म हो जाएगा तो उसमें लौंग डालेंगे 4-5 कलियाँ। देन उसमें थोड़ी सी अजवाइन डाल देंगे। जब ये दोनों अच्छे से पक जाएंगे उसके बाद हम लास्ट में डालेंगे 4-5 कलियाँ लहसुन की। और इस तेल को तब तक पकाना है जब तक कि ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट ना हो जाए, जैसे कि इस वीडियो में दिख रहा है। इस तेल को आप आराम से 15 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। और अगर बेबी को कोल्ड एंड कफ होता है तो उसके हाथों पे, पैरों पे और चेस्ट पे ये लगाइए, आपको असर जरूर दिखाई देगा। ऐसी और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को फॉलो करें और इस वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं